किसी को जिसमें जवां की सदा बहार मिली, किसी को रूह की बेसाख्ता पुकार मिली। मेरे वतन को मगर दो जहां की हर दौलत, मेरे वतन को मगर दो जहां की हर दौलत, खुदा गवाह मिली और बेशुमार मिली। Respected dignitaries on the dais, our honorable judges, respected Saim sir, teachers and all my dear friends, assalamu alaikum. I welcome all of you on this significant Independence Day. I am Afia, your host on this wonderful occasion where we are celebrating the 78th independence of our venerated mother India. From sacrifices of the past to the aspiration of future, from the depths of history to the heights of progress, we are celebrating our journey as a nation, wishing you a vibrant and joyful 78th Independence Day. Dil se niklegi na mar kar bhi watan ki ulfat, दिल से निकलेगी ना मरकर भी वतन की उल्फत, मेरी मिट्टी से भी खुशबूए वफा आएगी। इन द हिस्टोरिक स्पीच पंडित जवाहरलाल नेहरू हैड सेड, एट द स्ट्रोक ऑफ मिडनाइट आवर इंडिया विल अवेक टू लाइफ एंड फ्रीडम। अ मोमेंट कम्स विच कम्स बट रेयरली इन हिस्ट्री व्हेन एन एज एंड्स एंड व्हेन अ सोल ऑफ अ नेशन फाइंड्स अटरेंस। On August 15, 1947, the great nation of India opened a new chapter in its history, an era of freedom, struggle, and progress. This could happen only due to the sacrifices made by countless freedom fighters. Let's pay our homage to all the sung and unsung heroes who made it possible. Let's walk together towards the path of development. बख्त से कोई शिकायत है ना अफलाक से है, बख्त से कोई शिकायत है ना अफलाक से है, यही क्या कम है कि निस्बत मुझे इस खाक से है। Now let's start our today's event with the name of Almighty Allah, who is the source of all wisdom and blessings. For this I would like to call Umar Farooq on this stage to recite few verses of the Holy Quran. Tera banda hu teri rehmaton par naaz karta hu, khuda banda main tere naam se aagaaz karta hu, faqat teri madad aur istianat ke bharose par, faqat teri madad aur istianat ke bharose par, mujhe udna nahi aata magar parwaaz karta hu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم السلام عليكم Jazakallah Umar. Men, before calling the students onto the stage, I would like to introduce panel of juries. We are having Shahina ma'am from Samadhiya College, who is going to judge speeches. On the other hand, we are having Faiza Nomani ma'am, who is going to judge patriotic song. Audience, please give a big hand of applause to our judges. Initially, let me read out the rules given to the participants, and participants are requested to follow the rules. Number one, you have to end your speeches and songs within 3 minutes. Number two, if you exceed the time limit, you will be disqualified. Number three, the content of a speech must be relevant to the given title.
Our first event is a speech competition. Words have the power to inspire, to move, and to ignite the flames of patriotism within us. And today, our young orators are here to do just that. Now I see all the participants are ready to come on the stage and share their views about the given title. Ladies and gentlemen, put your hands together for the first speaker. We are. Please welcome Khan Saima for a patriotic song. Sadrezi Hasham, Arbabe Nakdo Nazar, Arzi Shaur Samain, Assalamu Alaikum Warahmatullahi Wabarakatuhu. مادری وطن سے محبت کا اظہار نظمی اندازی میں آپ کی سماعتوں کے حوالے اے وطن اپنا وعدہ نبھائیں گے ہم چھوڑ کر تجھ کو ہرگز نہ جائیں گے ہم اے وطن اپنا وعدہ نبھائیں گے ہم چھوڑ کر تجھ کو ہرگز نہ جائیں گے ہم تلخ لہجوں سے معمور ہے جو زباں آگ نفرت کی جو لگ رہی ہے That was truly impressive. Next one is Sheikh Rimsha. She will deliver English speech. Assalamu alaikum warahmatullahi to one and all. A very warm and hearty greeting to one and all present over here. I'm Sheikh Rimsha Zubair. First of all, I would like to thank SID Foundation for giving me this wonderful opportunity to speak on this platform today. Today, I am going to speak about somebody who taught this nation the real meaning of society and justice. Today, I'm going to talk about somebody who through his profound commitment towards equality, caste, varna, creed, religion. Yes, here I am talking about the great social reformer, Dr. Bhim Rao Ramji Ambedkar, the one who shaped some of the mammoth movements of mankind by impacting around 160 million Dalits' life, by powering them with a basic fundamental human right, which till date has been exercised by you, me, everybody else present over here. While doing all this, he did not forget a very important section of the society, women. In olden days, the life of the women were just confined and connected to kitchen's loaf. It was Dr. Bhim Rao Ramji Ambedkar who acted as a rebel and said that every woman who has married has the right to stand equally to her husband, not becoming a slave of him. Now let's hear Urdu speech from Ansari Vania with a hearty claps. Please welcome. بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب صدر جج صاحبان اور حاضرین محفل السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میری تقریر کا عنوان ہے ہندوستان میں خواتین کا کردار استاد جہدی مسلسل کی جنون و شوق و استقلال و امید و توکل کی معزز سامعین اکرام سونے جیسی یہ پیاری دھرتی کبھی انگریزوں کی غلام ہوا کرتی تھی کچھ سرفروشوں نے غلامی کی زنجیر توڑنے کا فیصلہ کیا اور آزادی کی جنگ چھیڑ دی جس میں مختلف مکاتب فکر مختلف رنگ و نسل اور مختلف مذاہب کے لوگوں کے ساتھ ساتھ ہندوستان کی جاں باز عورتیں بھی شامل تھیں معزز سامعین اکرام
जब मादरी वतन की आन पर बन आई, उस वक्त दुख्तराने मिल्लत ने अपना सब कुछ दाव पर लगा दिया। जरूरत के वक्त अपने आंचल को परचम बनाया, बंदूकें और तलवारें भी चलाई, घोड़सवारी की और मैदाने जंग में दुश्मनों से दूबदू मुकाबला भी किया। मौजूदा सामईन इकराम, तहरीक आज़ादी के इस सफर में कभी जेल की काल कोठी उनका मुकद्दर बनी तो कभी गोलियां खाकर शहीद हो गई, कभी जिंदा जलाया गया तो कभी फांसी के फंदे को गले का हार बनाया गया। उन्होंने बच्चों का यतीम होना और बीवियों का बेवा होना बर्दाश्त किया, मगर बरतानवी साम्राज्य के खिलाफ बुलंद हिम्मती से जमी रही। नेक्स्ट पार्टिसिपेंट इज शेख शबनम, शी विल डिलीवर मराठी स्पीच। त्या धार धार तलवार होत्या, विद्येचा अहंकार होत्या, त्या लढत होत्या त्या जगत होत्या, त्या लढत होत्या त्या जगत होत्या, त्या स्त्रीचा सन्मान होत्या, होय त्याच सावित्री होत्या। अस्सलामु अलैकुम, माझं नाव शबनम मोहम्मद शफीक शेख आणि मी आज तुमच्या समोर ज्यांच्याबद्दल बोलणार आहे ते तुम्हाला समजलंच असेल, हो सावित्रीबाई फुले। सावित्रीबाई फुले होत्या म्हणून आज मी तुमच्या समोर भाषण करत आहे। त्या नसत्या, कदाचित त्या नसत्या, तर मी आणि माझ्यासारख्या इथे बसलेले अनेक मुली आज फक्त घर आणि चूल आणि मूल यातच अडकून राहिलेले असता, हे सत्य नाकारता येणार नाही, बरं का? नाऊ लास्ट बट नॉट द लीस्ट, आय वुड लाईक टू इन्व्हाइट शेख जफर। ऑडियन्स प्लीज गिव अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज। हाजरीन महफिल, सलामुन अलैकुम। गजल सी समाज फरमाए कौन समाज पर। ए वतन ए वतन ए वतन ए वतन, हमको तेरी कसम, तेरी राहों में जहाँ तक लुटा जाएंगे। ए वतन हमको तेरी कसम, तेरी राहों में जहाँ तक लुटा जाएंगे। फूल क्या चीज़ है तेरे कदमों में, हम भेंट अपनी सरों की चढ़ा जाएंगे। ए वतन हमको तेरी कसम, तेरी राहों में जहाँ तक लुटा जाएंगे। भूल क्या चीज़ है तेरे कदमों में, हम भेंट अपनी सरों की चढ़ा जाएंगे। कोई पंजाब से, कोई महाराष्ट्र से, कोई यूपी से है, कोई बंगाल से। कोई पंजाब से, कोई महाराष्ट्र से, कोई यूपी से है, कोई बंगाल से। तेरी पूजा की थाली मिलाए हम, फूल हर रंग के आज हर डाल के। नाम कुछ भी सही पर लगन एक है, ज्योति से ज्योति दिल पे लगा जाएंगे। ए वतन हमको तेरी कसम, तेरी राहों में जहाँ तक लुटा जाएंगे। Ladies and gentlemen, we have one more participant and her name is Zainab Masoodur Rahman. Rahmatullahi wa barakatuhu. This is Ansari Zainab Masoodur Rahman from the Right Way Institute and I'm here to present a patriotic song before you. Mera karma tu, mera dharma tu, तेरा सब कुछ मैं, मेरा सब कुछ तू। हर कर्म अपना करेंगे, हर कर्म अपना करेंगे। ए वतन तेरे लिए दिल दिया है, जान भी देंगे। ए वतन तेरे लिए दिल दिया है, जान भी देंगे। ए वतन तेरे लिए, तू मेरा कर्मा, तू मेरा धर्म।
वतन महबूब मेरे तुझ पे दिल कुर्बान है, हम जिएंगे और मरेंगे ऐ वतन तेरे लिए, दिल दिया है जा भी देंगे ऐ वतन तेरे लिए। दिलशिदा शुरू होने जा रहा है स्टोरी टेलिंग का। स्टोरी टेलिंग के जज हमारे बीच मौजूद हैं जो किसी भी तारीफ के मोहताज नहीं। मैं एक शेर के साथ उनकी खुश आमदीद करती हूँ। मेरा दिल क्यों ना हो कायल तेरी सहरे लेसानी का, मेरा दिल क्यों ना हो कायल तेरी सहरे लेसानी का, सुना है हर तरफ चर्चा तेरी जादू बयानी का। मेरी मुराद है मोनम मैडम से। पार्टिसिपेंट्स नेम इज अंसारी महक। अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। मेरी कहानी का उन्वान है एकता। किसी गांव में एक किसान रहता था अपने चार बेटों के साथ। उसके चारों बेटे आपस में बहुत झगड़ा करते थे, हमेशा लड़ते रहते थे। किसान उनको देखकर बहुत परेशान रहता था। वो चाहता था कि उसके बेटे लड़ना छोड़ दें। उसने अपने बेटों को कई बार समझाया लेकिन वो नहीं माने। अब दिन गुजरता गया, किसान और बूढ़ा होता चला गया और दिन ब दिन ज़्यादा हैरान रहने लगा कि वो कैसे अपने बेटों की इस मुसीबत को ख़त्म करें। उसने एक तरकीब लगाई और अपने बेटों को बुलाया और एक कुछ लकड़ियों को जमा कर कर उसका एक गड्ढा बनाया और अपने बेटों से कहा, मेरे बच्चों, मैं यहाँ तुम लोगों को इसके लिए बुलाया हूँ कि मैं चाहता हूँ कि तुम इस लकड़ी के गड्ढे को दो टुकड़ों में तकसीम कर दो, मतलब कि तोड़ दो। पहले बेटे ने कहा, सच पिताजी, यह तो बड़ा ही आसान काम है, मैं अभी कर देता हूँ। दूसरे बेटे ने कहा, ओह, तुम तो ये कर ही नहीं सकते, रहना तो तुम रहने दो। तीसरे बेटे ने कहा, तुम दोनों की बातें हो गई तो मैं करूँ ये काम। चौथे बेटे ने कहा, यहाँ तुमको भी पता है और पिताजी को भी पता है कि तुम तीनों मुझसे बड़े हो, लेकिन तुम तीनों से ज्यादा ताकत मेरे पास है। पिताजी ने कहा, बस बस, मैंने तुम लोगों को यहाँ लड़ने के लिए नहीं बुलाया है। जब देखो तब शुरू हो जाते हो, जब मौका मिलता है बहस करने लग जाते हो। सब मैंने जैसा कहा है वैसा ही करो। सबने लकड़ियाँ तोड़ने की कोशिश की। पहले बेटे ने लकड़ियाँ तोड़ने की कोशिश की, वो नाकाम रह गया। दूसरे ने, तीसरे ने, चौथे ने, चारों नाकाम रह गए। अब पिताजी ने उन लकड़ियों को लिया और उस गड्ढे को खोल दिया। अब उनको एक एक लकड़ी तकसीम की और कहा, अब इसे तोड़ कर बताओ। चारों ने फौरन एक ही बार में लकड़ी को तोड़ दिया। अब पिताजी बोल पड़े, मैं यही तो तुम्हें समझाना चाह रहा हूँ मेरे बच्चों, कि तुम इकट्ठे एक साथ रहोगे तो तुम्हें कोई अलग नहीं कर सकता, तुम्हारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, लेकिन अगर तुम अकेले अकेले रहोगे तो तुम्हारे दुश्मन तुम्हें नुकसान पहुंचा सकते हैं, क्योंकि एकता में ही बल है। इस कहानी से हमें ये सीखने को मिलता है कि एकता में ही ताकत है। गुफ्तगु में क्या असर रखती है वो, संग दिल को मोम करने का हुनर रखती है वो। मेरी मुराद शादाब मिस से हैं जो यहाँ पे मौजूद हैं। गज़ल के सिलसिले को आगे बढ़ाने के लिए मैं इजाज़त चाहूँगी। पहली गज़ल खां का नाम है खान हबीबा। जज नोट कर ले, खान हबीबा। वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। मंजल भोपाली की मशहूर व मारूफ गज़ल पेश खिदमत है, समाज फरमाए। एक नया मोड़ देते हुए, एक नया मोड़ देते हुए, फिर फसाना बदल दीजिए। एक नया मोड़ देते हुए,
फसाना बदल दीजिए, फिर फसाना बदल दीजिए, या तो खुद ही बदल जाइए या जमाना बदल दीजिए, या तो खुद ही बदल जाइए या जमाना बदल दीजिए। तरनी वाले खुशामद के जो खा रहे हैं वो मत खाइए, तरनी वाले खुशामद के जो खा रहे हैं वो मत खाइए, खा रहे हैं वो मत खाइए। आप शाहीन बन जाएंगे, आबोदाना बदल दीजिए, आप शाहीन बन जाएंगे, आबोदाना बदल दीजिए। जिंदगी जैसी तब को थी नहीं कुछ कम है, हर घड़ी होता है ऐसा कहीं कुछ कम है। जिंदगी जैसी तब को थी नहीं कुछ कम है, घर की तामीर तसव्वुर ही में हो सकती है, घर की तामीर तसव्वुर ही में हो सकती है, अपने नक्शे के मुताबिक ये जमीन कुछ कम है। नेक्स्ट पार्टिसिपेट्स नेम इज खान साइमा। अरबाब नकदो नज़र और जी शऊर सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। खुमार बारा बनकवी साहब की गज़ल के चंद अशार आपकी समातों के हवाले। इल्म फन के दीवाने आशिकी से डरते हैं, इल्म फन के दीवाने जिंदगी के मारे हैं, जिंदगी के मारे हैं, जिंदगी से डरते हैं। यूं तो हम जमाने में कब किसी से डरते हैं, यूं तो हम जमाने आदमी के मारे हैं, आदमी के मारे हैं, आदमी से डरते हैं। वो मेरी दोस्ती ठुकरा गए हैं, कर्ज अब दुश्मनी पर आ गए हैं, अजाफा हो गया है गम में, अयादत को व
جس دم آ گئے ہیں. میں کیوں خوش آمد کروں صنم کی, میں کیوں خوش آمد کروں صنم کی, خدا ہی اب فیصلہ کرے گا. ہمارے پروگرام کے مہمان خصوصی آئیے جناب ایڈوکیٹ وارث پٹھان سر, زوردار تالیوں کے ساتھ سواگت کیجیے. اپنی موجودگی کا ثبوت انہیں دیجیے. ہمارے مہمان جناب ایڈوکیٹ وارث پٹھان سر کا بہت بہت سواگت ہے اس ایونٹ میں. ایک بار دو ہزار تالیوں سے ان کا سواگت کیجیے. ایک بار زور دار تالیوں سے. ہمارے مہمان جناب ایڈوکیٹ وارث پٹھان سر, تھینک یو سو مچ سر فار کمنگ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایوری ون پلیز بگ راؤنڈ آف اپلاڈ ٹو آر چیف گیسٹ وارث پٹھان سر. وی وڈ لائک ٹو ویلکم ہیم ود دیز فور لائنس. ہم کو جیت کی ایک دعا مل گئی, ہم کو جیت کی ایک دعا مل گئی اور تڑپتے موسم میں ٹھنڈی ہوا مل گئی. ہم کو جیت کی ایک دعا مل گئی, تڑپتے موسم میں ٹھنڈی ہوا مل گئی. آپ آئے وارث بھائی تو یوں لگا, آپ آئے وارث بھائی تو یوں لگا, اداس چہروں کو بھی مسکرانے کی وجہ مل گئی. بگ راؤنڈ آف اپلاڈ ٹو آر چیف گیسٹ ایڈوکیٹ وارث پٹھان سر, تھینک یو سو مچ. پازیٹیو ایٹیٹیوڈ از اے پرسن پاسپورٹ ٹو اے بیٹر ٹمورو. And she's as positive as proton. I would like to felicitate Shahina ma'am, who was the judge of speech competition. I request Arbina ma'am to please felicitate Shahina ma'am. Arbina ma'am. Hello, hello, hello. I think everyone has got tired. Come on, clap. Taliya bajni chahiye everyone. Shahina ma'am, who judge your speeches. Now we have with us Faiza Numani ma'am. She judged the patriotic song. Keh raha hai shore darya se samandar ka sukoot, jisme jitna zarf hai wo utna hi khamosh hai. I would like to call Rafana miss to felicitate Faiza Numani ma'am. Faiza Numani ma'am, who was the judge of patriotic song. Sabko sab. Now we have with us Monam ma'am, who was the judge of storytelling competition. Khwab jinke unche aur mast hote hain, imtihan bhi unke zabardast hote hain. With these lines I would like to felicitate Monam ma'am. I request Samreen Ansari to please felicitate Monam ma'am. Clap for her. Khud ko manwane ka mujhko bhi hunar aata hai, میں وہ قطرہ ہوں کہ سمندر میرے گھر آتا ہے.
With these lines, I would like to felicitate the judge of Ghazal competition, Shadab Miss. I request Asma ma'am to please felicitate Shadab Miss, who judged all the ghazals. Clap for her. Come on, clap everyone. Now we have with us Waseem sir, who is the judge of Monwak competition. Unhone abhi kiya nahi hai judge, abhi karenge aapko. But before that, we would like to felicitate him. I request Hussain sir to felicitate Waseem sir. Main aftab hoon, sun lo, diya nahi koi, hamao zor lagane se kuch nahi hoga. Clap for Waseem sir. Now we have with us the spokesperson of MIM, Ravish Momin sir. I request Furkan to felicitate Ravish Momin sir. Please clap for him. And now we are going to felicitate the chief guest of our program. But before we felicitate him, I would like to say something about him. Sir is an Indian politician and lawyer. He is the spokesperson of AIMIM party, and previously he served as an MLA in Baikla. He completed BCom from Mumbai University in 1988, and he completed LLB in 1991. Clap for him. And sir's father, Yusuf Pathan, was a formal session court judge. Clap for him. इससे पहले कि हम वारिस सर को फेलिसिटेट करें, मैं उनके बारे में एक पोयम कहना चाहूँगा जो उनकी पर्सनालिटी पे काफ़ी सूट होती है. दिल में कुछ करने की तमन्ना पाले हम चले चल पड़े जुगनू लेकर आग लगाने. दिल में कुछ करने की तमन्ना पाले हम चल पड़े जुगनू लेकर आग लगाने. आँखों में हज़ारों ख्वाब, हर ख्वाब में है हज़ारों राज. आँखों में हज़ारों ख्वाब में हज़ारों राज. हर राज को दिल में दबा के हम चल पड़े जुगनू लेकर आग लगाने. हमें लोगों की परवाह नहीं. द वे ही स्पीक्स, द वे ही कम्युनिकेट्स, दिस लाइन्स सूट्स हिम. हमें लोगों की परवाह नहीं, हमें अपने इरादों पर एतबार है. हमें लोगों की परवाह नहीं, हमें अपने इरादों पर एतबार है. दिल में कुछ करने की तमन्ना पाले हम चल पड़े हैं जुगनू लेकर आग लगाने. और इस लाइंस के साथ मैं हमारे चीफ गेस्ट को फेलिसिटेट करना चाहूँगा कि सुनकर कर दे अनसुना, ऐसे इनके अल्फाज नहीं. सुनकर कर दे अनसुना, ऐसे इनके अल्फाज नहीं. और जुल्म के आगे झुक जाए, ऐसे इनके जज्बात नहीं. सुनकर कर दे अनसुना, ऐसे इनके अल्फाज नहीं. और जुल्म के आगे झुक जाए, ऐसे इनके जज्बात नहीं. और मिलकर भूल जाए, मिलकर भूल जाए कोई, ऐसे इनके अंदाज नहीं. मिलकर भूल जाए कोई, ऐसे इनके अंदाज नहीं. और सूरज से चमकते हैं ये, किसी रोशनी के मोहताज नहीं. विद दिस लाइन्स आई वुड लाइक टू कॉल द वसफ अंसारी टू फेलिसिटेट द चीफ गेस्ट ऑफ अ प्रोग्राम, वारिस पठान सर. बिग राउंड ऑफ अप्लॉड एवरीवन. तालियां बजते रहना चाहिए. कीप क्लैपिंग, कम ऑन. Keep clapping everyone. Thank you so much sir for coming and giving your precious time to us. Thank you very much. We are so grateful to you. Mono act ke liye. मोनो एक्ट के जज हमारे दरमियान मौजूद है. उनकी धूम हर तरफ मची हुई है. ये अखबार की रौनक है. वसीम सर, यस वसीम सर, प्लीज़ क्लैप फॉर वसीम सर. अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम अंसारी शाह. मैं आपके सामने एक मुगनक पेश करने जा रहा हूँ. उसका उन्वान है खड़ूस शोहर जालिम बेगम. हमें तो लूट लिया मिलके सुन वालों ने, हमें लूट लिया मिलके सुन वालों ने, कल कल बालों ने, गोरे गोरे आलों ने,
अम्मा मियाँ कैसे हैं आप लोग? पहचाना मुझे? अरे हम शोहर है शोहर। मियाँ शादी के ना दो फायदे होते हैं, पहला पता नहीं, दूसरा अभी तक हुआ नहीं। क्या कमाल की बातें लेके बैठ जाते हैं आप लोग। इस शादी से किसी का भला फायदा हुआ है? खैर छोड़ो, आज संडे है, आराम से टीवी देखते देखते चाय पीऊंगा। बेगम, अरे ओ बेगम जरा चाय लाना। अखियों से गोली मारे लड़का कमाल रे, अखियों से गोली मारे। अल्लाह, बताओ अमरीका रात मेहनत करके बड़ी बड़ी तोपे मिसाइलें बना रहे, और हम इंडियंस आज भी अखियों से गोली मार रहे। बेगम, अरे ओ बेगम ये क्या है? माँ कसम अगली बार चाय में से बाल आया ना तो सजनी से गजनी बना दूंगा। अजी सुनिए, अजी सुनिए। हाँ बोलिए जी। बहुत दिन हो गए शॉपिंग पे नहीं गए, आज संडे है शॉपिंग पे चले। मेरी सजनी, अरे ओ मेरी सजनी बहुत दिन हो गए कब्रिस्तान नहीं गई, आज ले चलूं। अरे इसी दिन के लिए तो अब्बू ने हाथ पीले कराए थे आपसे। तुम्हारे अब्बू, बात मत करे उनकी। अरे इनके अब्बू सारे मोहल्ले के हाथ पीले करा चुके हैं, क्योंकि इनके अब्बू का हल्दी का काम है ना। शादी में पकौड़ों से ज्यादा हल्दी इस पर लगी थी, समझ नहीं आ रहा था कार में डालू या कढ़ाई में। अरे ती कहते हैं शादी के बाद सालिया जुतियाँ उठाती है, और इन्होंने मेरी अम्मी जान को उठा लिया। और कहते हैं शाम तक 10,000 रुपया लाओ और अम्मी जान को ले जाओ, खबरदार जब पुलिस को फोन किया तो। और इनके अब्बू, देखिए हमारे अब्बू को बीच में ना लाए। अच्छा हम बीच में ना लाए और तुम हर महीने घर पर लाके बिठा देती हो। अरे तीन तरह की अम्मियाँ हैं इनकी, और तीनों ने जो आम दिए हैं उसमें से मुझे एक गुटली मिली है, तो मुझे क्या मुगलों का बादशाह मिल गया। अरे चूजा भी 2 फुट बड़ा होता है तुमसे। तुम कटप्पा के सामने मैं तो छुटप्पा ही लगूंगा ना। मैं जा रही हूँ तुम्हें छोड़ के। अरे मत जाओ मुझे छोड़ के, माफ कर दो मुझे। जमाना तो है नौकर बीवी का, जमाना तो है नौकर बीवी का। खुदा हाफिज। अंसारी अक्सा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम है अंसारी अक्सर, मैं राबिया गर्ल्स हाई स्कूल एंड जूनियर कॉलेज से हूँ। मैं आपके सामने एक मोनो एक्ट करने जा रही हूँ। दामोदर तुमने दूध पी लिया तो अब तुम सो जाओ, मुझे बहुत कुछ सोचना है तुम्हारे बारे में, तुम्हारे भविष्य के बारे में, इस झांसी के बारे में और उन अंग्रेजों के बारे में।
दामोदर, तुम्हारे बाबा ने जो इस झांसी को लेकर जो सपने देखे थे वो सब मिट्टी में मिल जाएंगे, और अगर युद्ध के मैदान में हम उनका सामना करते हैं तो आपकी रक्षा कौन करेगा? हम क्या करें, क्या सही है, हक की लड़ाई या माँ का कर्तव्य? किसे चुने हम, ममता को या जिम्मेदारी को? ये कैसी दुविधा है? और अगर चंद रुपयों के लिए हम अपना घर छोड़ दें, लेकिन अगर कायरों की तरह हम अपना घर छोड़ दें तो हम आपकी और अपनी नजरों में हमेशा के लिए गिर जाएंगे। और अगर हे भगवान, हम क्या करें, हम क्या करें? हाँ दामोदर, हम लड़ेंगे अपने हक के लिए, हम जरूर लड़ेंगे। और हम माँ का कर्तव्य भी पूरी तरह से निभाएंगे ताकि आपके भविष्य में कायरता की कोई भी परछाई ना हो। आखिरी दम तक झांसी की मर्यादा की रक्षा करेंगे, मौत को गले लगा लेंगे पर इस झांसी पे कभी आस नहीं आने देंगे। ये वादा है आपसे भी और इस झांसी से भी। मैं लक्ष्मी बाई महाराज गंगाधर राव की पत्नी नवलकर वर्ष की वधु क्या करती हूँ, जब तक मेरे शरीर में रक्त है, जब तक मेरे हृदय में धड़कन है, मैं पूर्ण निष्ठा से झांसी की सेवा करूंगी, नहीं झुकने दूंगी झांसी की मर्यादा को, नहीं झुकने दूंगी मातृभूमि का मकसद। मैं मर जाऊंगी, मिट जाऊंगी पर झांसी पर भी आज नहीं आने दूंगी। अक्सा, नाउ नेक्स्ट पार्टिसिपेट नेम इज अंसारी सानिया। सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम अंसारी सानिया क्लार्क है। मैं आपके सामने मोनोलॉग करने जा रही हूँ, सास बहू ड्रामा। पालगू मम्मी जी, खुश रहे बहू, अब खुश रहने दोगी? का बोली? कुछ नहीं मम्मी जी, मम्मी जी चाय। ठीक है, ऊपर वाले बक्से में नमकीन नहीं रखा है, वो लेकर आओ। जी मम्मी जी। अरे बहू एक मिनट सुनो। जी मम्मी जी दो। एक काम बोल दो, वो भी नहीं सुनती, चाय बनाने में बहुत दिक्कत होती है का? दिन में जरा एक से दो कप चाय बना दोगी तो नहीं चलेगा? जी मम्मी जी अभी लाती हूँ चाय। चाय पिलाओगी? सबसे आसानी से जो बन जाता है, ये नहीं कि कुछ अच्छा पिलाया जाए सास को, कुछ पौष्टिक, कुछ ठंडा जैसे कि लस्सी, ये पिलाना चाहिए ना सास को। जी अभी लाती हूँ लस्सी। लस्सी पिलाओगी? जानती हो कोरोना पहला है, जानबूझकर हमको ठंडी लस्सी पिलाओगी, कोरोना हमको भी हो जाएगा, हम अस्पताल चल जाएंगे, ये चाहती हो का? नहीं मम्मी जी, कोरोना ऐसे नहीं होता, वो तो लड़ाना सीख गए, दो अक्षर क्या पढ़ लिए, बात बात पे सही गलत का फैसला करने लग जाते हैं, जबान लड़ाते हो। जाओ जाकर चाय बना के ले आओ तुम। जी अम्मा जी, अभी लाती हूँ चाय। बहू आज खाने में क्या बना रही हो? मम्मी जी मैं सोच रही थी दो तीन दिन से बहुत तेल मसाला हुआ तो आज मैं खिचड़ी बना लूं, आपके लिए और डैडी जी के लिए भी सही रहेगा। बीमार लग रहे हम तुमको, हम खिचड़ी चिड़ी ना खा, अच्छा बनाओ कुछ अच्छा खाए हम। तो मम्मी जी चिकन बना लूं? अगले हफ्ते तो खाया था। तो मम्मी जी
राजमा चावल बना लूं? इतना तेल मसाला कैसे खाएंगे हम? तुम्हारे डैडी जी बूढ़े हैं ना, तो मम्मी ने भी बता दीजिए। ये भी हमको ही सोचना पड़ेगा, दो तीन दिन से बहुत तेल मसाला हुआ। जाओ जाकर खिचड़ी बना लो, इतना तेल मसाला नहीं ना खा सकते है, जाओ। जी मम्मी जी, जी मम्मी जी, मैं भी तो यही कह रही थी, जबान लड़ाना सीख गए, बहुत जबान लड़ाती हो तुम। जरा सोच समझ के बोलो, तुम्हारा ससुराल है, मायका नहीं। जी मम्मी जी, ये भी आपका ससुराल है, मायका नहीं। खुदा हाफिज। बहुत खूब सानिया। नाउ लास्ट पार्टिसिपेट नेम इज अंसारी गुफरान, प्लीज क्लैप फॉर हिम। Hello everyone, my topic is the fees and the student, so let's get started. और भाई क्या हाल चाल? सब बढ़िया भाई, तू सुना? और हो गई तैयारी एग्जाम की? पूछ मत भाई, अभी तक बुक भी नहीं खोला हूँ, कुछ भी नहीं पढ़ा भाई। चल बे झूठे, हर साल टॉप करता है और हर बार यही बोलता है। अरे अच्छा छोड़, तूने हॉल टिकट लिया कि नहीं? अरे पूरी फीस ले रहे भाई, आधी फीस भरना पड़ेगा, नहीं तो हॉल टिकट नहीं देंगे, और दो दिन बाद एग्जाम है, क्या करेगा तू? ऐसे कैसे? रुक, मैं अभी प्रिंसिपल सर से बात करता हूँ। मैं कमिंग सर। यस कमिंग। बताओ क्या प्रॉब्लम है? सर दो दिन बाद एग्जाम है और आधी फीस मांग रहे। हाँ तो प्रॉब्लम क्या है, भरो फिर। अरे सर लेकिन ये तो गलत है ना, ऐसे अचानक से फीस भरने के लिए कैसे कर सकते हैं? और हमें भाई फीस का इंतजाम कैसे करेंगे सर, टाइम तो चाहिए ना। पहली बात, आवाज़ धीमी करके बात करो बेटा, हम प्रिंसिपल हैं आपके, कोई दोस्त नहीं। और बेटा साल भर से हम कहते आ रहे फीस भरो फीस भरो, और तुम अभी सुनते नहीं। और टीचर्स को सैलरी देनी रहती है, मैनेजमेंट सरमाना रहता, कैसे होगा? लेकिन सर प्रॉब्लम चल रही है घर पे। तो क्या हमारे यहाँ प्रॉब्लम नहीं चल रही? हाँ बेटा, मैं अब कुछ नहीं जानता। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारा एग्ज़ाम हो तो तुम्हें फीस कल भरनी पड़ेगी, नहीं तो तुम्हारा एग्ज़ाम नहीं होगा। अब जाओ यहाँ से। हेलो अस्सलाम वालेकुम। मैं वालेकुम अस्सलाम। तू रो रहा है? नहीं। चुप, जब भी रोता है वहीं करता है, मालूम है मेरे को। बता रो क्यों रहा है? दो दिन बाद एग्जाम है और आधे फीस मांग रहे, कहाँ से लगे तू? हॉल टिकट नहीं मिला तो एग्जाम नहीं दे पाऊंगा। सही बात है। बस इतनी सी बात, तू इसके लिए रो रहा है? अरे पगले, वो बड़े लोग हैं, वो हम जैसे छोटे लोग की मजबूरी नहीं समझते। तो उन लोगों के बात का बुरा मत माना कर, मैं हूँ ना, मैं कहीं से भी करके तेरी फीस का इंतज़ाम करेंगे। और तू रोया मत कर, रोते वक्त बड़ा गंदा लगता है तू। और हाँ एक बात का याद रखना जो तेरे पापा ने कही थी, कि जिंदगी एक सफ़र है, सफ़र में मुश्किलें भी आएंगी और मज़ा भी आएगा। ये ज़िंदगी एक सफ़र है, इस सफ़र में मुश्किलें भी आएंगी मज़ा भी आएगा, लेकिन अगर तू मुश्किलों से लड़ना सीख लेगा तो बहुत मज़ा आएगा। और मैं फीस भेज रही हूँ। हाँ अब तो खुश है ना? हंस के दिखा। नहीं हंस। अरे काट दिया। थैंक यू। मैं शादाब मिस को माइक पे बुलाना चाहूँगा कि वो अपने
गाइडेंस से हमें गाइड करें प्लीज मैम। अस्सलामुअलैकुम मोहतरम हाजरीन, बहुत अच्छा प्रोग्राम बच्चों ने यहाँ पर पेश किया, स्टोरी टेलिंग कॉम्पिटिशन भी बहुत अच्छा रहा, गज़लें भी काफ़ी अच्छी तैयारी के साथ बच्चों ने यहाँ प्रेजेंट की। काफ़ी टफ कॉम्पिटिशन था गज़लों में, ये फैसला करना भी मुश्किल हो रहा था कि किसे पहला इनाम दिया जाए किसे दूसरा इनाम दिया जाए। बहरहाल स्टेज पर आकर परफॉर्म करना ही बहुत बड़ी बात है, आप तमाम ही इनाम के हकदार हैं, यूँ समझ लीजिए कि आप तमाम ही जीत गए हैं। एक मैसेज है आप लोगों के लिए कि अपने महदूद ख्यालों की हदें पार करो, अपने महदूद ख्यालों की हदें पार करो, रोशनी बन के अंधेरों की हदें पार करो, सिमटे सिमटे से ख्यालों की हदें पार करो, सिमटे सिमटे से ख्यालों की हदें पार करो, आसमां छू लो सितारों की हदें पार करो। साइम सर ने बहुत मेहनत की है, साइम सर को काफ़ी कम उम्र से बड़ा होते हुए देखा है मैंने, यकीनन ये जो अशार है ये साइम के लिए ही कहे हैं शायर ने कि लहू से सींचने पड़ते हैं बरगोबार के मौसम, लहू से सींचने पड़ते हैं बरगोबार के मौसम, बज़ाहिर यूँ लगा लेना शजर आसान कितना है, जिन्होंने धूप की दुश्वारियाँ झेलीं बताएंगे, जिन्होंने धूप की दुश्वारियाँ झेलीं बताएंगे, बदन पे साये दीवारों दर आसान कितना है, और शिकस्ते खाक से लेकर नमू याबी के मंजर तक, शिकस्ते खाक से लेकर नमू याबी के मंजर तक, ज़रा दुश्वार है रास्ता मगर आसान कितना है। बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच मैम। नाउ आई वुड लाइक टू मैम टू स्पीक सम फ्यू वर्ड्स। थैंक यू सो मच मैम। हाज़रीन मजलिस, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। मेरी कज़न सिस्टर ने मेरा काम आसान कर दिया, इसलिए मैं गुफ्तगू बहुत लंबी ना करते हुए, क्योंकि मैं भी 4:45 से यहाँ बैठी हुई हूँ और मैं जान रही हूँ कि बच्चों की कैफियत क्या होगी। मैं एक कथा और एक शेर के ज़रिए अपना पैगाम आप तक पहुँचाना चाहूँगी। हम सब यहाँ 78वां जश्न आज़ादी मनाने जमा हुए हैं, आप तमाम को ये जश्न आज़ादी बहुत मुबारक। मुकाबलों में हिस्सा लेने वाले तमाम तलबा व तालिबात को भी मुबारकबाद। गिरते हैं शहसवार ही मैदान जंग में, ज़रूरी नहीं कि मुकाबले में हर किसी को जीत मिले, जब बहुत लोग हों तो हम अव्वल दुअम और सुअम को ही इनाम देते हैं या हौसला अफजाई के कुछ इनामात होते हैं, तमाम ही को दे दिया जाए तो फिर मुकाबलों की अहमियत बाकी नहीं रह जाती। बहरहाल एक कथा आपके लिए पैगाम है कि आसानियों से पूछ न मंजिल का रास्ता, आसानियों से पूछ न मंजिल का रास्ता, अपने सफ़र में राह के मोती तलाश कर, ज़र्रे से कायनात की तफसीर पूछ ले, क़तरे की उस अतों में समंदर तलाश कर। अब जिन लोगों तक अगर मेरा ये पैगाम न पहुंचा हो तो और आसान ज़बान में कहूँ, जला वो शम्मा के आंधी जिसे बुझा न सके, जला वो शम्मा के आंधी जिसे बुझा न सके, वो नक्श बन के ज़माना जिसे मिटा न सके। खुदा हाफिज़। बहुत बहुत शुक्रिया मैडम। नाउ इट्स टाइम टू कॉल आवर चीफ गेस्ट ऑन द डाई। मैं जनाब आज जनाब एडवोकेट वारिस पठान सर का इस शेर के साथ माइक पे स्वागत करता हूँ कि राह जहाँ तक जाएगी राहगीर वहाँ तक जाएगा, तुम दरिया से क्यों पूछते हो कि पानी कहाँ तक जाएगा, राह जहाँ तक जाएगी राहगीर वहाँ तक जाएगा, तुम दरिया से क्यों पूछते हो पानी कहाँ तक जाएगा, तू खींच नन्हू की डोर निशाना 7 मंजिल का, फिर वो रब पे छोड़ दे के तीर कहाँ तक जाएगा। आपके सामने वारिस पठान सर।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈائس پر تشریف فرما ڈسٹنگوش گیسٹ, آج کے اس پروگرام کے سروے سروا اور مین ہیڈ ایس آئی ڈی فاؤنڈیشن کے فاؤنڈر محترم جناب سائیں مومن سر, یہاں پر موجود فاؤنڈر جناب واصف انصاری سر, فرقان شیخ سر, تمام ٹیچرز, سٹاف ممبرز اور جتنے بھی یہاں پر لوگ بیٹھے ہیں, ہمارے راویش مومن صاحب, فیروز بھائی, تمام جو باہر سے ممبئی سے آئے یہاں موجود, سامنے میرے بیٹھے بچے, میری مائیں, میری بہنیں, میرے دوست, میرے بھائی, سب کو اپنی طرف سے سب سے پہلے تو میں آج کا یہ سوتنتر دیوس کی بہت بہت شبھ کامنائیں دیتا ہوں. ہیپی انڈیپینڈنس ڈے 78 ٹو آل, آپ تمام کو, پورے دیش واسیوں کو, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے مہان بھارت دیش میں امن, شانتی, خوشی بنی رہے, بحال رہے. میں نے یہاں پر بیٹھا, میں نے آ کر دیکھا اسٹوڈنٹ کے اندر ایک جذبہ, حوصلہ, ساس بہو کا پلے دیکھا, جھانسی کی رانی کا پلے دیکھا, بیٹی کا دیکھا میں نے پلے, ایک لڑکے کا اتنا اچھا سا پلے دیکھا, بڑا اچھا لگا کہ ماشاءاللہ اتنی تیاری انسان کرتا ہے اور یہاں پبلک کے بیچ میں بنا جھجک. امپورٹنٹ کیا ہے کہ آپ تمام کے سامنے جو لوگوں نے کھڑے رہ کر بنا جھجک جو پیش کیا وہ امپورٹنٹ ہے. اس کا مورل کیا ہوتا ہے, کسی بھی فیلڈ میں آپ جاؤ بے دھڑک جاؤ, یاد رکھو نیچے آپ کے کوئی ساتھ دے نہیں دے, اوپر والا ہمیشہ آپ کے ساتھ رہتا ہے. اور ایجوکیشن سے تو میرا کافی واسطہ رہا ہے, میں ایک ایجوکیٹڈ فیملی سے آتا ہوں ماشاءاللہ. جیسے سائم سر نے یہاں پہ بتایا آپ کو کہ میرے والد جج تھے, میں بھی کسی طرح پڑھ لکھ کر لائر بن گیا, میرا بھائی لائر, اب ماشاءاللہ آپ کی دعاؤں سے میرا بیٹا بھی لائر بن گیا ہے, اور آپ ہی کی طرح میری بیٹی ہے وہ بھی الحمدللہ فائنل ایئر لاء میں ہے, تو پورا خاندان ہی سمجھ لو. مگر ہمارے گھر میں لائر ہم سب ہیں مگر جج ہے میری وائف. وہ جو پلے ابھی اس نے دکھایا کیسا ہے, زمانہ تو ہے نوکر بیوی کا, کچھ کچھ اپنا پوزیشن بھی ایسا ہی ہے. اور کوئی اگر یہ بولے کہ نہیں نہیں اپنے ساتھ ایسا نہیں ہے, تو کسی نے صحیح کہا ہے کہ 99% اس طرح کے جو انسان ہوتے ہیں وہ جھوٹے ہوتے ہیں. وارث بھائی سب جگہ شیر بن کے گھومتے, گھر میں بالکل سانپ کی طرح, بل میں سیدھا جاتا ہے ویسا جاتا. بہت اچھا پلے لگا مجھے, لیکن آپ کو میں کہنا چاہوں گا, میرے اسٹوڈنٹس کو کہنا چاہوں گا میں, کہ آپ بہت خوش قسمت و نصیب دار ہو کہ آپ کو اس طرح کے ٹیچرس ملے ہیں, ایک ایسا آپ کو انسٹیٹیوٹ ملا ہے, ایسا آپ کو سٹاف ملا ہے جو تہ دل سے آپ کے ساتھ کاندھے سے کاندھا ملا کر کھڑا ہے, آپ کو کچھ بنانا چاہتا ہے, اس کا بینیفٹ لو. میں جاتا ہوں یو پی, بہار, مہاراشٹرا کے انٹیریئر میں, میں دیکھتا ہوں اسکولوں کی حالتیں, ٹیچروں کا وہاں پر, اسٹوڈنٹ کا, یہاں آ کر اللہ کا میں شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ تیرا کروڑوں احسان ہے کہ آج ہمارے ان بچوں کے پاس بھیونڈی میں اتنا اچھا انسٹیٹیوٹ ہے, اتنے اچھے ٹیچر ہے اور اتنے اچھے ماں باپ ہیں جو اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں, لکھانا چاہتے ہیں, آگے بڑھانا چاہتے ہیں. اور مجھے یقین ہے آج جو یہاں بیٹھا ہے اس میں سے کل کوئی انشاءاللہ لائر بنے گا, کوئی ڈاکٹر بنے گا, کوئی اسپورٹس کی فیلڈ میں وراٹ کوہلی کا بھی ریکارڈ توڑ سکتا ہے, کوئی ریسلنگ کی فیلڈ میں ونیشا فوگاٹ کا بھی ریکارڈ توڑ سکتی ہے, کوئی سائنٹسٹ بن سکتی ہے. اور میں تو آج نہیں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ایک دن ہماری حجاب والی بہن دیش کی پردھان منتری بھی بن سکتی ہے. امید پہ دنیا قائم, امید کبھی نہیں چھوڑنا, حوصلہ کبھی نہیں ہارنا. پڑھو, پڑھنا لکھنا بہت امپورٹنٹ ہے, ساتھ میں اسپورٹس ایکٹیویٹی بھی ہونا چاہیے. دیکھو اسکول میں کافی اسٹوڈنٹ ایسا ہوتا ہے نہیں, خالی پڑھنا, بک وم بن جاتے ہیں پڑھ لکھ کر, ایک حساب سے ان کا ایک الگ کیریکٹر ہوتا ہے, الگ نیچر ہوتا ہے, لیکن اسپورٹس کے اندر اگر آپ نے بھاگ لیا
अब ये नहीं सोचना मैं हिजाब पहनती तो कैसा भाग लूंगी, हिजाब पहन के महिला बॉक्सिंग जीती है वर्ल्ड कप के अंदर भी, हिजाब पहन के वॉलीबॉल की टीम जीत चुकी है, हॉकी के प्लेयर हिजाब पहनकर खेल रहे, तो आपको शर्माने की जरूरत नहीं कि हम कैसा कर सकते, आप कर सकते हैं यकीन मानिए। और मुझे यकीन है कि भिवंडी से एक दिन ऐसे ऐसे स्टूडेंट ऐसे ऐसे स्पोर्ट्समैन निकलेंगे जो पूरी हिंदुस्तान में नहीं देश दुनिया में अपना नाम कायम करेंगे और बोलेंगे कि हम SIT फाउंडेशन द राइट वे इंस्टीट्यूट के निकले हुए, साइम सर ने हमको ट्रेनिंग दिया, हमको टीचरों ने ट्रेनिंग दिया है, पढ़ाया है लिखाया। लेकिन याद रखना बच्चों, आपकी तरक्की में सिर्फ टीचरों का तो हाथ है ही, हमारे गुरु है, लेकिन उससे बड़ा हाथ आपके माँ बाप का है, जो रातों की नींद खराब करके काम करके मेहनत करके आपको ऐसे इंस्टीट्यूट में भेजते, आपके ऊपर पैसा लगाते, आपके ऊपर मेहनत करते। एक ही अरमान रहता है उनका कि किसी ना किसी तरह मेरा बच्चा एक बहुत बड़ा इंसान बन जाए। और हर माँ बाप की एक दुआ होती है कि मैं जो हूं मैं चाहता हूं मेरा बच्चा उससे भी ज्यादा आगे बढ़े। मैं आपकी दुआ से अलहम्दुलिल्लाह हाईकोर्ट के अंदर काउंसिल, लेकिन आज मेरा जब लड़का अरबाज पठान कोर्ट में जाता है मैं उसको देखता हूं, मैं सोचता हूं अल्लाह से, उस वक्त दुआ करता हूं कि अल्लाह तूने तो मुझे इस मुकाम पे लाया, लेकिन मेरे लड़के को इससे भी बड़ा काउंसिल बना और बहुत आगे बढ़ा। ये सिर्फ मेरी बात नहीं है, या जितने माँ बाप है, जितने पेरेंट्स है, सबका अरमान ये होता है। एक माँ बाप ने अरमान सपना देखा कि हमारा बेटा कुछ बच्चों को तालीम दे, एक बहुत अच्छा टीचर बने, तो वो बन गए आपके साइम सर साहब यहाँ पे जो बैठे पढ़ाई लिखाई में, तो हर फील्ड में आ गया हो आप। पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स में भी आना चाहिए, वो पॉलिटिक्स इज अ डर्टी गेम, वो सिर्फ पिक्चर और थिएटर के अंदर सही लगता है अल्फाज, लेकिन रियल मायनों के अंदर अगर हमको देखना है तो हमारे माशरे के अंदर ऐसे लोगों की जरूरत है जो सामाजिक काम करे, सोशल वर्क करे, आपकी आवाज बने, आपकी आवाज उठाए हर शोबे पर, गली सड़क मोहल्ले रस्तों से लेकर पार्लियामेंट असेंबली तक आपकी आवाज उठाए, टीवी से लेकर पूरा पार्लियामेंट तक आपकी आवाज। आप अपने माशरे की बात रखो, अपनी कौम की बात रखो, अपने देश की बात रखो, अपने राज्य की बात रखो, अपने इलाकों की बात रखो। यह अरमान हर इंसान में होना चाहिए, आप पूरा कर सकते हो। ये तालियों की गूंज आपको जिंदगी भर मिलेगी अगर आप एक कुछ अच्छे शख्स बन गए, बड़े इंसान बन गए, तो याद रखो तालियों की गूंज सुन सुन के अपने कान थक जाएंगे, इतनी तालियां मिल। लेकिन उसके लिए मेहनत, मेहनत बहुत जरूरी है। कोई भी चीज ये नहीं सोचना कि मैंने सपना देखा वो साकार होगा, नहीं, सपना देखो, सपने उसी के साकार होते हैं जो उनको देखते हैं, सपना देखना जरूरी है, लेकिन साथ में उसके आपको काम करना है, आपको मेहनत करना है, आपको पढ़ना लिखना है। आजकल क्या हो गया है कि सबके हाथ में मोबाइल आ गया, छोटे छोटे बच्चे भी मोबाइल पे। मैं मोबाइल के खिलाफ नहीं हूँ, टेक्नोलॉजी है, बढ़ते हुए देश बढ़ते हुए दुनिया का एक बहुत बड़ा साधन है, लेकिन उतना टाइम अगर आप मोबाइल के ऊपर गेम्स खेलने से जाता, मोबाइल के अंदर भी ऐप्स आती है काफ़ी जो आपको स्टडी करना सिखाती है, जनरल नॉलेज हासिल करो। आज कौम में यकीन मानिए IAS ऑफिसर्स कितने हैं आप उंगली पे गिन नहीं सकते, IPS ऑफिसर्स कितने हैं यकीन मानिए बहुत कम, IFS ऑफिसर्स कितने हैं लिमिटेड, जजेस कितने हैं कम्युनिटी में बहुत लिमिटेड। ये नौबत क्यों आई, ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि हम में कहीं ना कहीं कुछ मिस्टेक है, कुछ कमी हम में। अगर हम भी पढ़ लिख लेते, हमारे पास भी IAS IFS IRS ऑफिसर्स होते, तो आज हमारे कौम का भी एक मर्तबा अलग होता, अलग जगह के ऊपर आप हम होते, पर नहीं है। आप नसीबदार हो, पढ़ रहे हो, क्योंकि डाटा तो मेरे पास ये जो दिखाता है कि हमारी मुसलमानों के अंदर बच्चियों का ड्रॉप आउट रेट्स हाईएस्ट, SSC के बाद नहीं पढ़ती है बच्चियां। ने पढ़िए, पढ़ना जरूरी है, ग्रेजुएट हो गए, ग्रेजुएट से भी कुछ नहीं होता, और स्पेशलाइज कोर्स में जाइए, लॉ करिए, चार्टर अकाउंटेंसी करिए, टेक्निकल फील्ड में जाइए, हर चीज़। आप सिर्फ ये नहीं सोचना कि नहीं मुझे माँ बाप ने इतना पढ़ाया,
अब तो मुझे शादी करके बैठ जाना है। मैं आपकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह का वर्ल्ड गया हूँ, लंदन में मैं पढ़ा हूँ। मुझे पता है कि वहाँ पर मैंने देखा है कि एक महिला सुबह में उठकर अपने बच्चों का खाना बनाकर उसको स्कूल में भेजकर, अपने हस्बैंड का खाना बनाकर उसको अपने काम पे भेजकर, खुद का टिफिन तैयार करके कॉलेज में आती थी फाइनल ईयर के अंदर पढ़ने के लिए वो औरत। तो ये आप एक्सक्यूज नहीं बता सकते कि नहीं मैं तो शादी हो गई, मेरे बच्चे हैं, मेरा हस्बैंड है, अब मैं किस तरह पढ़ूंगी। नहीं, वो मेरे साथ वहाँ पर पढ़ने आती थी और यकीन मानिए लंदन के अंदर बर्ट एंड कुपलेंट करके एक लॉ फर्म है, उसके अंदर वो सॉलिसिटर है आज। तब मुझे भी लगता था अरे अभी इसका अपना कल्चर ऐसा है, शादी हो गई अब घर में है, खाना पकाना है नहीं, शादी के बाद भी आप स्टडी कर सकते। एजुकेशन के अंदर नो कॉम्प्रोमाइज, खेल कूद में कॉम्प्रोमाइज कर सकते, घूमने फिरने में कॉम्प्रोमाइज कर सकते, लेकिन पढ़ाई लिखाई की बात आ गई तो माँ बाप से भी मेरा दरख्वास्त है, रिक्वेस्ट है कि थोड़ा सा स्ट्रिक्टनेस होना चाहिए। मगर बच्चों को ये नहीं सोचना चाहिए कि मेरे पेरेंट्स मेरे से स्ट्रिक्ट है, नहीं, तुम्हारे फ्यूचर के लिए, तुम्हारे आने वाले मुस्तकबिल के लिए, ताकि तुम्हारा मुस्तकबिल सवारे। आज जो तुम डांट खा लोगे पेरेंट्स की, जब कुछ बन जाओगे तुम याद करोगे कि वाकई में मेरे वालिद ने मुझे उस टाइम बोला था तो आज मैं यहाँ पर हूँ। अगर मुझे लाड़ प्यार में रखते तो मैं गली के नाके के ऊपर खड़े रह के गुटखा खा रहा होता अभी। ये होता है ना, अपने नाके पे खड़े रह के पॉलिटिक्स डिस्कस होती है, फिलिस्तीन ऐसा ऐसा बना के दिखाते हैं, ऐसा पेन कागज के साथ, ये फिलिस्तीन है, यहाँ से वो घुसेगा या मारेगा या वायर जल जाएगा, सब खत्म हो जाएंगे। मैं बोला चाचा माशा इतनी अच्छी नॉलेज है, अब मेरे को ये बताओ अपने एरिया में आधार कार्ड कहाँ बनता है? नहीं मालूम है। दुनिया भर की नॉलेज आलतू फालतू करने के बाद अगर आपको ये नहीं पता है कि अपना आधार कार्ड कहाँ बनता है, इलेक्शन कार्ड कहाँ बनता है, राशन कार्ड कहाँ बनता है, तो आपके पास क्या रहा? लेकिन ये सब चीज़ आपको सिखाती है क्या? एजुकेशन। अगर आप पढ़ेंगे लिखेंगे तो आपको अपने हिसाब से रखना पड़ेगा कि हाँ मुझे ये सब चीज़ इम्पॉर्टेंट है। ज़्यादा नहीं बोलते हुए क्योंकि फिर बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल स्पीच हो जाएगी, वक्त भी हो गया है, मुझे पता है 9 बजने आ रहे हैं, आप तमाम को भी जाना है और मैं भी आज सुबह 6 बजे से निकला हूँ झंडा वंदन के लिए। तो बस इतना कहकर अपनी बात को ख़त्म करूँगा कि आप पढ़िए, सितारों से आगे जहाँ और भी है, अभी तो थामी है मुट्ठी, पूरा आसमान छूना बाकी है। और कहीं पर किसी पेरेंट्स को लॉ की फील्ड में, पॉलिटिक्स की फील्ड में तो मैं नहीं बता सकता, लॉ की फील्ड में कहीं सर आपके किसी स्टूडेंट को मेरी ज़रूरत पड़ जाए तो ज़रूर मुझे याद करना, ऑलवेज देयर टू हेल्प देम फॉर द इन द फील्ड ऑफ एजुकेशन, बिकॉज आई प्रीफर एन एजुकेटेड पर्सन रेदर देन अ बॉर्न बिलियनेयर। उसके मैं कदर नहीं करता, लेकिन को एजुकेशन लेके सेल्फ मेड मैन बना है उसकी कदर मैं नहीं, पूरा देश समाज सब करता है। तो आपको ऑल द वेरी बेस्ट, अल्लाह सुब्हाना तआला से मेरी दुआ है कि यहाँ से हमारे बच्चे पढ़े लिखे, अपने माँ बाप का नाम रोशन करे, समाज का नाम रोशन करे, पूरे भिवंडी का नाम रोशन करे और एक दिन देश की तरक्की के अंदर कांधे से कांधा मिलाकर उसका हाथ देकर भारत देश को बहुत आगे लेकर चले जाए। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। के ऊपर मैं एक शेर, तो हम प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट करते हैं। जितने भी कंपटीशन के फर्स्ट विनर जो है हम सर के हाथ से प्राइज देने लगाएंगे। तो स्टोरी टेलिंग अंसारी महक, फर्स्ट अवार्ड गोज टू अंसारी महक। जोरदार तालियां बजनी चाहिए। नाउ वी हैव अ गजल कॉम्पिटिशन। नाउ फॉर गजल कॉम्पिटिशन द फर्स्ट प्राइज गोज टू अंसारी महनाज।
फर्स्ट प्राइज गोज टू अंसारी महनाज। जोरदार तालियां बजनी चाहिए। हमारे पास और भी अवार्ड्स है। देशभक्ति के सॉन्ग पीरियोडिक सॉन्ग में द फर्स्ट प्राइज गोज टू पीरियोडिक सॉन्ग के लिए फर्स्ट प्राइज गोज टू खान साइमा। जोरदार तालियों के साथ हमारा जो मोनो एक्ट हुआ था उसमें मोनो एक्ट फर्स्ट प्राइज गोज टू अंसारी अक्सा। अंसारी अक्सा जिन बच्चों को फर्स्ट प्राइज मिल रहा है वो यहाँ पर खड़े रहे। एवरीवन वी विल हैव अ ग्रुप फोटो। कम हियर वी हैव अ ग्रुप फोटो आल्सो। फर्स्ट प्राइज वाले आगे आ जाए। फर्स्ट प्राइज वाले द लास्ट स्पीच कॉम्पिटिशन द फर्स्ट प्राइज गोज टू कौन कौन यहाँ पे उर्दू में स्पीच दिया था। द फर्स्ट प्राइज गोज टू अंसारी वानिया। क्लैप फॉर दिस गर्ल। फर्स्ट प्राइज वाले सारे आ जाए ग्रुप फोटो के लिए। एवरीवन फर्स्ट प्राइज वाले आ जाइए प्लीज ग्रुप फोटो के लिए। जल्दी जल्दी ऊपर आइए। बस बच्चे प्लीज ऊपर आइए। जो फर्स्ट प्राइज जिनको मिला है फर्स्ट प्राइज जिसको मिला है। और मैं SID फाउंडेशन और द राइट वे के असातिज़ा से भी गुजारिश करूँगा कि वो स्टेज पर नहीं ही सही होठों पे रहे सच्चाई। ऐसे हालात में जीने का हुनर मेरा है। जोरदार तालियों के साथ स्वागत और बहुत बहुत शुक्रिया हमारे इस प्रोग्राम को कामयाब करने के लिए। थैंक यू सो मच सर। स्पीच क्या प्लीज। नाउ द सेकेंड कॉन्सोलेशन प्राइज फॉर स्पीच कॉम्पिटिशन गोज टू मोमिन सहर। मोमिन सहर। द थर्ड कॉन्सोलेशन प्राइज गोज टू शेख शबनम जिन्होंने मराठी में स्पीच दिया था। शेख शबनम। शेख शबनम मराठी में जो स्पीच दिए थे। नाउ वी हैव अ फर्स्ट एंड सेकेंड प्राइज फॉर स्पीच कॉम्पिटिशन। शेख शबनम। ओके नाउ सेकेंड प्राइज फॉर स्पीच कॉम्पिटिशन गोज टू मोमिन जैनब आतिफ। मोमिन जैनब आतिफ। एंड द थर्ड प्राइज फॉर स्पीच कॉम्पिटिशन गोज टू स्पीच कॉम्पिटिशन। थर्ड प्राइज फॉर स्पीच कॉम्पिटिशन गोज टू शेख विमशा। मैं राइट वे के जितने भी असातिज़ा है उनसे गुजारिश करूँगा कि वो स्टेज पर आए। राइट वे के असातिज़ा से मैं गुजारिश करूँगा कि वो स्टेज पर तशरीफ लेके आए। नाउ वी हैव अ सेकेंड प्राइज फॉर मोनो एक्ट। सेकेंड प्राइज फॉर मोनो एक्ट अंसारी सानिया। सेकेंड प्राइज फॉर मोनो एक्ट। एक बार जोरदार तालियां सास बहू के लिए। सेकेंड प्राइज फॉर मोनो एक्ट अंसारी सानिया। जितना भी तुम समझोगे उतनी होगी हैरानी। नाउ वी हैव अ छतरी तुमको दे दे। नाउ वी हैव अ थर्ड प्राइज फॉर स्टोरी टेलिंग शेख कश्यप। थोड़े अनाड़ी है थोड़े खिलाड़ी। सेकंड प्राइज
for storytelling goes to Sheikh Ifra. Storytelling Sheikh Ifra. चलती है अपनी गाड़ी, हमें प्यार चाहिए और कुछ पैसे भी, हम ऐसे भी हैं। Second prize. पैसे भी नहीं, थोड़ी हम में होशियारी है, थोड़ी है नादानी, थोड़ी हम में सच्चाई है, थोड़ी बेईमानी। Now we have a third prize for patriotic song goes to Zainab. Zainab Masiruddin. Third prize goes to patriotic song Zainab. The second prize goes to Sheikh Zafar. Sheikh Zafar. Patriotic. मैं शेख जफर के असातिज़ा से गुजारिश करूंगा कि उनके बिहाफ पे वो कुछ आंसू है कुछ सपने। थैंक यू सो मच सर। आंसू और सपने दोनों ही अपने हैं, दिल दुखा है लेकिन टूटा तो नहीं है उम्मीद का दामन। नाउ वी हैव अ लास्ट कैटेगरी गजल कंपटीशन। थर्ड प्राइज गोज टू खान हबीबा। गजल कंपटीशन खान हबीबा उस टू शेख। कितने शेख हैं यहाँ पे जो गजल कंपटीशन में पार्टिसिपेट किए थे? शेख उमर फारूक, सेकेंड कॉन्सोलेशन प्राइज फॉर गजल कंपटीशन शेख जैनब। सेकेंड कॉन्सोलेशन प्राइज फॉर गजल कंपटीशन शेख जैनब। अवार्ड कॉन्सिलेशन प्राइज, फर्स्ट कॉन्सिलेशन प्राइज फॉर गजल कॉम्पिटिशन खान साइमा। खान साइमा शेख जैनब। शेख जैनब नहीं नहीं यहाँ पे दोनों है, खान जैनब और शेख जैनब। खान साइमा, सॉरी खान साइमा, आई एम सॉरी। शेख जैनब, शेख जैनब है यहाँ पे। अच्छा टीचर्स देंगे शेख जैनब का प्राइज मैम को। रवि सर से मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि वो मैम को अवार्ड दे। मैं आई थिंक इम्तिहान दे रहा हूँ, थोड़ा सा और इम्तिहान दे देंगे हम। हाँ हाँ राइट वे स्टाफ के जितने राइट वे इंस्टीट्यूट के जितने स्टाफ टीचर्स हैं प्लीज़ वो स्टेज पे आए, उनको अवार्ड देना है। मैम